بسم الله الرحمن الرحيم أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون صدق الله العظيم. ہماری گفتگو یہاں تک پہنچی تھی کہ یہ رمضان المبارک کا مہینہ کا سامن, یہ نیکیوں کی گھٹا, یہ کوئی لمبے چوڑے عرصے کے لیے نہیں ہے. ایام معدودات, یہ گنتی کے دن ہیں. اور تم میں سے جس نے ان گنتی کے دنوں کو پورا کیا, اب اس سے آپ اندازہ کریں کہ جس طرح کوئی بڑا اپنے چھوٹے کو کوئی کڑوی دوائی پلا رہا ہو تو وہ اسے دلاسا دیتا ہے, دلاسا دے کر تو اسے اس کے فوائد سمجھاتا ہے اور اسے اس کی زبان میں بات کرتا ہے کہ بھائی دیکھو یہ دوائی زیادہ کڑوی نہیں ہے لیکن دیکھو آپ کو یہ تکلیف ہے, یہ ایک چمچ پئیں گے آپ کا گلا ٹھیک ہو جائے گا, ایک چمچ پئیں گے آپ کا بخار اتر جائے گا, یہ تھوڑی سی کڑوی ہے اور یہ کوئی مسلسل تو نہیں پینی آپ نے, یہ دو تین دن پینی ہے. تو جس طرح باپ اپنی اولاد کو دلاسا دے کر دوائی پلاتا ہے, اسی طرح میرا رب اپنے بندوں کو دلاسا دے کر روزے رکھوا رہا ہے. پہلا دلاسا یہ, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام, اے ایمان والو روزے تم پہ فرض کیے گئے, روزہ تم پہ فرض کیا گیا. یہ پہلا دلاسا تھا کہ براہ راست نہیں کہ ہم نے آپ پہ روزہ فرض کیا, مجھول کا سیگا لگا کر ایک طرح کی تسلی دے کر. پھر دوسرا دلاسا یہ کہ یہ کوئی آپ کے ساتھ امتیازی سلوک نہیں ہے, کما کتب علی الذین من قبلکم, تم سے پہلے لوگوں پر بھی روزہ فرض تھا. پھر تیسرا دلاسا, لعلکم تتقون, تمہارے روزے سے میری کبریائی میں اضافہ نہیں ہوگا, تمہیں کو فائدہ ہوگا کہ تم متقی بن جاؤ گے. چوتھا دلاسا کہ دیکھو ایام معدودات, یہ ساری زندگی کے روزے تو ہے نہیں ہیں, چند دن تو ہیں, یہ چند دن کے روزے رکھ لو, ایام معدودات, گنتی کے دن ہیں. پانچواں دلاسا یہ, فمن کان منکم مریضا او علی سفر, کہ بھائی ہم نے ایسا نہیں ہے کہ ہر صورت میں تم نے روزہ رکھنا ہی ہے, نہ اگر تم بیمار ہو جاتے ہو, تم اگر سفر پہ چلے جاتے ہو تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے, فعدت من ایام اخر, تو اتنے گنتی کے دن تم بعد میں اس کی قضا کر لو. یہ پانچواں دلاسا تھا. اب مریض دو طرح کے ہیں, ایک وہ مریض ہے کہ جس کو رمضان میں روزوں کے دوران کوئی مرض لائق ہو گیا اور ڈاکٹر نے اس کو کہہ دیا کہ جی یہ جو مرض ہے اس کا علاج
वो रोजे के साथ मुमकिन नहीं है, रोजे के दौरान इसको प्रॉब्लम होगा। तो लिहाजा ऐसा मरीज रोजा इफ्तार कर सकता है, लेकिन उस रोजे की कजा उसके जिम्मे फर्ज और वाजिब है, वो फिदिया नहीं दे सकता सर, उसके जिम्मे उसकी कजा वाजिब है। अगर एक ऐसा मरीज सेहतमंद आदमी है, बीमार हो गया, कोई ऐसी बीमारी हो गई कि जिसकी वजह से उसका रोजा जाया हो गया, या डॉक्टर ने कुछ अरसे के लिए कहा कि आप रोजे नहीं रख सकते, तो वो उस बीमारी में उसके लिए रोजे की गुंजाइश मौजूद है, लेकिन वो इतने दिन उस रोजे की कजा करेगा। अब एक और बीमार है और उसकी बीमारी यूं है कि वो एक तो बूढ़ा है और बीमारी ऐसी लग गई होने के चांस नहीं है, बूढ़ा भी है या जवान है, लेकिन ऐसा मर्ज लायक हो गया कि वो कभी ठीक नहीं हो सकेगा, ऐसे बीमार के ऊपर फिदिया है, फिदिया देगा। फिदिया कितना होता है? जो फितराना होता है एक पूरे महीने का, वो एक दिन के रोजे का फिदिया होगा। आज कम हमारे यहां जो फितराना है 100 रुपया बनता है, अगर 30 रोजे किसी के जाया हो गए तो वो 30 का मतलब है कि 3000 रुपया जो है वो फिदिया देगा। ये कम से कम है, अगर जो के हिसाब से देगा तो 6000 देगा, खजूर के हिसाब से देगा तो वो तकरीबन 30000 रुपया देगा। अमीर आदमी है तो खजूर के हिसाब से दे, तो लिहाजा ये फिदिया है, लेकिन फिदिया उस पर होगा कि जो रोजा नहीं रख सके उसके ऊपर कजा नहीं होगी। दूसरा हो गया मरीज, दूसरा हो गया मुसाफिर। मुसाफिर जो है उसको कहते हैं शरीयत में जो बयक वक्त, इस वक्त जो फुकहा ने उसकी तशरी की है वो 48 मील यानी तकरीबन 78 किलोमीटर बनता है। 78 किलोमीटर का सफर अगर एक आदमी बयक वक्त नियत करता है तो तब मुसाफिर होगा। अब अगर एक आदमी यहां से आजाद पतन चला, वहां से ख्याल यार मैं कोटा होके आ जाऊं, वहां जाके ख्याल आया कि मैं पिंडी से होके आ जाऊं, अब पिंडी नहीं होगा, अब ये पिंडी पहुंच गया मुसाफिर नहीं होगा। क्यों नहीं मुसाफिर होगा? इसलिए कि जब ये घर से निकला था तो पिंडी की नीयत से नहीं निकला था, लिहाजा जब तक ये घर से जब निकले तो 48 किलोमीटर सफर की ये नीयत करके निकलेगा तो तब ये मुसाफिर डिक्लेयर होगा। चार रकत वाली नमाज 2 रकत पे आ गई, तख़फ़ीफ़ का मामला, कमी का मामला आ गया। लिहाजा हालत सफर में जब तक के वो किसी जगह पर, उस वक्त तक वो मुसाफिर होगा, उस वक्त तक उसका ये सफर रहेगा। हां जब ये 15 दिन की किसी जगह नियत कर ले तो फिर ये मुसाफिर नहीं होगा। और एक बंदा अगर किसी जगह जाता है, पिंडी चला जाता है, लाहौर चला जाता है,
अल्लाह ने जब फर्जों में रुख्सत दे दी तो आपने जनाब उधर बस खड़ी है और उधर हजरत साहब अवाबीन शुरू कर दिए, तो ये भी हमने देखा है कि फर्ज पढ़ के लोग बस में बैठे हैं, गाड़ी में बैठे हैं, वैगन जा रही है, वो जनाब वो लगे हुए हैं मस्जिद में जनाब, मैं तो अवाबीन पढ़ने से नहीं। इस्लाम ने जहां पे रुख्सत दी है वहां पे रुख्सत लेना ही बंदगी है। इस्लाम ने जिस जिस मसले पे रुख्सत दी है वहां पे रुख्सत लेना बंदगी है। तो लिहाजा सफर के दौरान कसर करना वाजिब होगा। हां अलबत्ता जिस जगह पर वो ठहर रहा है वहां पर उसको अभी उसने क्याम की 15 दिन क्याम की नियत नहीं की, लेकिन किसी जगह ठहरा है, किसी घर में ठहरा है, होटल में ठहरा है, तो उसके लिए जरूरी है कि फिर वो फर्जों के साथ अगर सुन्नतें पढ़ता है तो पढ़ना ज्यादा अफजल है, लेकिन अगर वहां भी छोड़ देता है तो गुनाह नहीं होगा उसको। ये तो फर्ज नमाज के लिए हो गया, लेकिन रोजे के लिए थोड़ा सा मुख्तलिफ है। रोजे में सबका इत्तेफाक है कि मुसाफिर के लिए रोजा छोड़ना रुख्सत है, सबका इसमें इत्तेफाक है कि मुसाफिर अगर रोजा छोड़ता है तो जायज है, रुख्सत कुरान ने दी है, उसे हम कौन होते। और अगर वो सफर के दौरान रोजा रखता है तो इसमें अजीमत है, ज्यादा बेहतरी है, इसमें ज्यादा बेहतरी है। अगर सफर के दौरान रोजा रखता है तो इसमें ज्यादा बेहतरी है, लेकिन वो जो रोजा छोड़ेगा उस रोजे की कजा उसके जिम्मे फिर भी वाजिब होगी हर सूरत में। मुसाफिर और मरीज के लिए मैं बता चुका हूं कि उनको रोजे की कजा करनी होगी, इल्ला ये कि वो मरीज जो उम्र के ऐसे हिस्से को पहुंच गया हो कि जहां पर उसकी सेहत और दोबारा तंदुरुस्ती मुमकिन ना हो तो वो फिदिया देगा। وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ اور فرمایا کہ جو لوگ یہ حکم تھا کہ وہ لوگ کہ جن کو استطاعت اور طاقت ہو وہ ایک مسکین کے کھانے کا فدیہ عطا کر دیں روزے کے بجائے فَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرُ اللَّهِ اور جو کوئی خوشی سے خیر کرے تو یہ اس کے لیے بہتر ہے وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَّكُمْ لیکن اگر تم روزہ رکھتے ہو تو یہ روزہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے۔ یہ بالکل جس کو کہتے ہیں میں نے پہلے بتایا کہ 5 تسلیاں دی، دلاسے دیے، یہ بھی چھٹا دلاسا تھا کہ بھائی کوئی بات نہیں ہے، اگر تم روزہ نہیں رکھ سکتے ہو، مشکل ہے، فدیہ دے دو، لیکن یہ حکم جو ہے بعد میں کینسل ہو گیا، منسوخ ہو گیا۔ یہ ابتدا میں حکم تھا کہ اگر کوئی بھی بندہ روزہ نہیں رکھ سکتا فدیہ دے دے، اب یہ حکم منسوخ ہو گیا، کینسل ہو گیا، اور اس کے لیے جو ناسخ ہے جس آرڈر کی وجہ سے کینسل ہوا وہ آرڈر یہ ہے فَمَن شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ کہ تم میں سے جو کوئی رمضان کے مہینے کو پائے وہ روزہ رکھے بس۔ لہذا فرمایا وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ۔ اب یہاں پر اتنے دلاسے شفقتوں کے بعد میرا رب ایک اور چیز بتانا چاہتا ہے۔
कि ये रमजान के इतने फजाइल आपने सुने, ये रमजान की इतनी खैर की बातें आपने सुनी, आखिर इस महीने में हुआ क्या है, इसको ये एजाज मिला है तो क्यों मिला है, इसको ये मकाम मिला है तो क्यों मिला है, इसको ये प्रोटोकॉल मिला है तो क्यों मिला है। तो फरमाया शहर रमजान अल्लज़ी उन्ज़िल फीहिल कुरआन, इस महीने को अगर एजाज मिला, ये महीना महीनों का सरदार बन गया, तो फरमाया इसकी वजह यह है कि इस महीने में कुरान उतरा है। शहर रमजान अल्लज़ी उन्ज़िल फीहिल कुरआन, इस महीने में कुरान उतारा गया। कब उतारा गया? इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, उस इज्जत वाली रात में इसको उतारा गया। कुरान तो 23 साल में उतरा, तो लैलतुल क़द्र में उतरने का क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि लोहे महफूज से आसमान दुनिया तक कुरान करीम लैलतुल क़द्र में बयक वक्त उतारा गया सारा कुरान, और लोहे महफूज से नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात अक़दस पर 23 साल तक कुरान उतरता रहा। तो लिहाजा फरमाया शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन, ये कुरान इतनी अजमत वाली किताब, इतनी शान वाली किताब है कि ये कुरान जिस रात में उतरता है वो रात रातों की मलका बन जाती है, और ये कुरान जिस महीने में उतरता है वो महीना महीनों का सरदार बन जाता है। जिस नबी मोहतरम पे उतरता है वो नबी नबियों का सरदार बन जाता है, और जो फरिश्ता लेकर आता है वो फरिश्तों का सरदार बन जाता है। तो फिर जिस उम्मत पे उतरता है वो उम्मत सारी उम्मतों के सरदार बन जाती है। तो जिसके सीने में ये कुरान चला जाए तो वो सीना सारे सीनों का सरदार बन जाता है। ये कुरान सरदारी बांटता हुआ आया, रात को इज्जत दे दी, महीने को इज्जत दे दी, फरिश्ते को इज्जत दे दी, नबी पर करम, उम्मत को एजाज दे दिया। तो जिसके सीने में कुरान है उसको इज्जत नहीं देगा, उसको मकाम नहीं देगा। याद रखना, वो सीना बहुत मोहतरम है, वो बहुत काबिले कदर है कि जिसके सीने में अल्लाह की किताब महफूज हो जाती है। और हम कहा करते हैं कि जिसको अल्लाह कुरान अता फरमाए वही शख्स आला तालीम याफ्ता हो जाता है। क्यों? इसलिए कि सर सजदे में रखकर आप कहते हो सुबहान रब्बी अल आला, सुबहान रब्बी अल आला। तो जब मेरा रब आला है तो फिर उसका कलाम भी सब कलामों से आला है, और जो उस कलाम को ले लेता है वो आला तालीम याफ्ता बन जाता है। लिहाजा ये कुरान करीम आज जिस जिस जगह पे पढ़ा जाता है, जिस जिस जगह पे पढ़ाया जाता है, वो करिया वो मंतका अल्लाह की नजरों में कितना मोहतरम है। आज लोग सोचते हैं कि जी ये मदरसे क्या करते हैं, बस बच्चों को कुरान हटा दिया जी, बाकी पता कोई नहीं। और ये कहने वाला वो होता है जिसको खुद नजरा नहीं आ रहा होता है। मैं दावे से कहता हूं ये दावा करने वाला वो है जिसको खुद नजरा कुरान नहीं आता। ऐसे जी बच्चों को तोता टट टट,
और अल्लाह के बंदे, ये कोई शेक्सपियर का नावल है कि जो तोता रट रटवाया आपने जनाब, तो ये तो अल्लाह का कलाम है। जिसके पढ़ने का सवाब, जिसके देखने का सवाब, जिसके छूने का सवाब, ये तो कुरान है, अल्लाह का कलाम है। ये अगर समझने की बुनियाद है तो कुरान करीम ने शेखुल अरब वल आजम हजरत मौलाना सैयद हुसैन अहमद मदनी रहमहुल्लाह तआला ने एक अजीब जुमला फरमाया, फरमाया कि जो लोग ये कहते हैं कि कुरान को बगैर समझे सोचे नहीं पढ़ना चाहिए, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान के आगाज ही में इस मसले को हल कर दिया। और वो किस तरह? अलिफ लाम मीम, कुरान की आयत है, करो तर्जुमा, करो तर्जुमा इसका। काफ हा या आइन सौद, आयत है, करो तर्जुमा। जब इसका तर्जुमा आप नहीं कर सकते तो क्या आप इसको कुरान से निकाल देंगे? क्या कारियों को हुक्म दे देंगे ये नहीं पढ़ना क्योंकि समझ ही नहीं आ रही? तो गोया रब बताना चाहते हैं कि सबसे पहले तो यह है कि इसको पढ़ना सीखो फिर समझना सीखो, यह नहीं है कि पढ़ो तो समझो, नहीं। दुनिया में हर किताब पहले पढ़ाई जाती है फिर समझाई जाती है, इसको पढ़ो तो सही, तुम्हारा तलफ्फुज तो दुरुस्त हो, तुम्हारी जबान तो दुरुस्त हो। और मेरा रब इतना मेहरबान है, सुभान अल्लाह, इतना करीम है मेरा रब, इतना करीम कि उसके कर्म की कोई इंतहा नहीं। एक बूढ़ा बुजुर्ग मस्जिद में आया, बयान बयाल हुआ, ओए होए जिंदगी सारी गुजर गई, मैंने कुरान ही नहीं पढ़ा। आज तो मौली साहब ने कुरान के बारे में बहुत सख्त बातें की हैं, कुरान कल कयामत के दिन मेरे खिलाफ खड़ा हो जाएगा, मैं क्या करूंगा। कुरान लेकर कारी साहब के पास पहुंचा तो अब ये कुरान पढ़ रहा है, अलिफ लाम मीम जा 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 ले कल के ताब बो बो, पर इस तरह पढ़ने उन्होंने सुना, ला रे बा बा फी। अब ये मुशक्कत से पढ़ रहा है। तो मेरा रब इतना करीम है, उसको ताना नहीं देता कि बचपन गुजार दिया, जिंदगी गुजार दी, आज बुढ़ापे में जब मुंह में दांत नहीं पेट में आंत नहीं तो कुरान याद आ गया, इतना करीम है। फरमाया फरिश्तों जाओ इसको दोहरा अजर लिखो, आए हाय इसको दोहरा अजर दो, एक कुरान पढ़ने का, दूसरा मुशक्कत उठाने का, कि ये मुशक्कत में बैठकर कुरान पढ़ रहा है, इस मुशक्कत का भी इसको सवाब दो। तो इसने बावजूद भी बाबा कुरान शरीफ दुरुस्त ना करे तो फिर मार बननी उसकी न्यूज बननी। फिर दसो, फिर मार बननी या नहीं बननी? वक्त है, अभी लॉकडाउन चल रहा है, इस बीच और कुछ नहीं, कुरान पाक तो सीधा करी छोड़ो। कितना लोग हैं जो अपनी मुलाजमतों से घर बैठे हुए हैं, कुरान नाजरा दुरुस्त कर लो, और अल्लाह का करम है, दालों की ये मेहनत है, ये इस इदारे का इस इलाके पर ये कर्म है कि कोई घर ऐसा नहीं होगा जहां कोई बेटा और बेटी कुरान करीम की कारिया और हाफजा नहीं होगी, शायद ही किसी मोहल्ले और करिया में कोई ऐसा, हर दो घरों में एक घर आपको जरूर मिलेगा, आपकी बेटियां कुरान पढ़ी हैं, बेटे माशाल्लाह कुरान पढ़े हैं,
तो हमें उनसे कुरान सीखने में कोई झिझक नहीं होनी चाहिए कि कल मैदान महशर में हम अपने नबी के सामने शर्मिंदा हों, उससे अगर हम अपने बेटे के सामने शर्मिंदा हो जाए कौन सी बड़ी बात है। हमारे बड़े बुजुर्ग थे फलिया के, मौलाना गुलाम हैदर साहब फलिया वाले, हजरत वाले साहब के उस्ताद थे, और वो बहुत बड़े आलिम थे। तो कहने लगे कि मैं हिंदुस्तान में एक मस्जिद में तलावत कर रहा था कुरान करीम, तो एक छोटा सा बच्चा बैठा था तो वो सुन रहा था। जब कुरान मैंने तलावत पूरी की तो उसने कहा बाबा जी आपका कुरान दुरुस्त नहीं है, आप गलत कुरान पढ़ रहे हैं। तो मैंने कहा भाई बेटा गलत पढ़ रहा हूं तो मेरा दुरुस्त कौन करवाए, कहा मैं करवाता हूं। तो कहने लगे कि मैंने सारा कुरान उस छोटे से बच्चे से दुरुस्त किया। ये जरूरी नहीं कि बहुत बड़ा आलिम हो तो कुरान पाक में दुरुस्त सही पढ़े, कुरान पढ़ने से आता है। जब तक उस्ताद के सामने बैठकर नहीं पढ़ेंगे नहीं आएगा। अल्लाह में इस चीज को समझने की तौफीक अता फरमाए जी। क्या फितराना और ज़कात मस्जिद की तामीर में इस्तेमाल हो सकती है? जी फितराना और ज़कात मस्जिद की तामीर में किसी तरह के वेलफेयर के काम में, कुआं रास्ता बनाने में इस्तेमाल नहीं होगी, बल्कि इसके लिए किसी को मालिक बनाना ज़रूरी होगा।